So, this story is all about disappointment and hope. So, I planned a one day trip, and also I asked my friend. And I wasn't knowing that this was coming. I was having no idea. So, I packed my bag and I was totally ready. और हमारे ट्रेन का टाइमिंग्स था 9:30. So, I was totally ready and I called him. Bro, किधर है? अब मैं अभी फिलहाल कॉलेज में है, ये असाइनमेंट लिखने के लिए मेरे को टाइम लगेगा, तो तू आगे जा, मैं पीछे से आके ट्राई करते हैं फटक। अच्छा, okay, then I'll go ahead and I'll wait over there. हाँ ठीक है। After my first halt, I called him again just to make sure. भाई तू आ रहा है कि नहीं? अरे नहीं यार, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मेरा भी ये काम होने के लिए आया है, बट अभी आके भी मतलब नहीं है मेरे को। अच्छा हाँ। And he said no, and he's not coming. So कभी कभी तो लगता है ये फ्रेंड्स होते ही है प्लान कैंसिल करने के लिए. But he wished me a good luck, and I took it as a positive sign, and then I moved on. But then I was having 3 problems. First, finally मेरे फ्रेंड ने कैंसिल कर दिया आने का. वो अभी नहीं आने वाला because he is just stuck in the assignments. Second bad news is मैं मेरा गोरिल्ला पॉड भूल गया. And third bad news is मैं यहाँ पे वाटरफॉल के लिए आया हूँ एक्चुअली, बट मुझे पता नहीं कि यहाँ पे वाटरफॉल होगा कि नहीं बिकॉज बारिश गिर के 1 महीना हो चुका है. I don't know, just a bad time. And the mountains are here. I wanna go. So मैं यहाँ से जाके यहाँ पे like ट्रैक करके वो साइड जाना है. बिग टास्क. मैं माउंटेन्स में तो आ गया हूँ, बट पता नहीं वाटरफॉल कहाँ पे है. मे बी हियर और इसके पीछे. आई थिंक सो. आई थिंक आई शुड गो अप देयर. फिर शायद से दिख जाएगा कि कहाँ पे वाटरफॉल है, बिकॉज गूगल इज़ शोइंग समथिंग एल्स. I was just assuming here, but सच्चाई कुछ और ही थी. There is no waterfall. Such a big disappointment. यहाँ पे आना वेस्ट हो गया. Waste of time. Okay. A huge disappointment. Okay, 15 minutes चलने के बाद maybe I see a waterfall. You guys can't see, but I can see that clearly. So पहले मैं ऐसे ही घूम रहा था assuming, but after watching that I got the accurate direction कि मुझे जाना कहाँ पे है. So that was a good sign. My path was totally wrong. मैं बहुत गलत रास्ते से आया. Actually I was on that mountain. फिर यहाँ से आके एक बंदे को पूछा. He was like, take a highway. I mean this highway कि चल के जा and वहाँ पे वाटरफॉल है, बट he said बहुत दूर है. So let's see कितना चलना पड़ेगा अभी. Oh. 400 मीटर्स में ऑलमोस्ट 1 किलोमीटर में से यही छाँव मिला है. सो तब तक पानी भी गर्म है. लिसन टू दिस नॉइस. दो किलोमीटर चल चुका हूँ.
मुझे नहीं लगता कि मेरे को वाटरफॉल बिल्कुल मिलने वाला है। मुझे अभी ये भी नहीं लगता कि थोड़ा सा पानी भी मिलेगा। इस लॉन्ग वॉक के बाद मुझे लगा कि इट्स टाइम टू टर्न अराउंड, और मेरे होप्स यहाँ पे थे, वहाँ से सीधा। तो डिड आई टर्न अराउंड? द आंसर इज नो। अभी मैं छोटे से गांव में हूँ। ओह माय गॉड, गांव में 2 बंदों को मैंने पूछा कि वाटरफॉल है कि नहीं। ही वॉज लाइक कि पानी रहेगा। आई मीन दैट्स अ गुड साइन। दिस ट्रिप इज़ लाइक येस नो। होप्स आ रहे फिर होप्स जा रहे। ओह अभी बहुत जंगल आ गया है। तो सीरियसली आई डोंट वांट टू से दिस, बट अब थोड़ी फट रही है। सिचुएशन ऐसी है कि आई डोंट वांट टू स्टॉप एट ऑल। थैंक गॉड आगे कोई तो कपड़े धो रहा है ऐसा मुझे लग रहा है, बिकॉज बैंग करने का साउंड आया। इकडनं रस्ता है। एंड दिस लेडी वॉज गाइडिंग मी कि वाटरफॉल कहाँ से जाना है और संभल के जा बिकॉज ऑफ द स्टोन्स। बट आफ्टर दैट फाइनली थोड़ा सा पानी। ओह मैन, आई एम सो हैप्पी राइट नाउ। इतना ही पानी बस हो गया मेरे लिए ब्रो। That's enough for me. That's enough for me. Now I'll tell you कि मैं इस सीज़न में यहाँ पे क्यों आया and why this was important for me. Now I'll tell you मैं यहाँ पे क्यों आया, अकेला, वो भी 5 या 6 दिन बाद। मेरा 5th सेमेस्टर है, I mean one of the important exams। तो मुझे यहाँ पे आना ही था, लाइक 1 day vacation। तो कोई आने को तैयार नहीं बिकॉज एग्ज़ाम था। मैंने अपने फ्रेंड से पूछा तो उसने भी कैंसिल कर दिया बिकॉज उसको असाइनमेंट्स लिखने थे। और जब मैं आ रहा था तब लोग बोले कि पानी नहीं होगा, पूरा सूख गया होगा। बट बिफोर आई वॉज टोटली मिजरेबल। हीट है और पानी भी नहीं है मेरे पास या कुछ भी नहीं है। आई एम गोना गो एंड एन्जॉय नाउ। To get this off my mind, sometimes I feel real low. Oh no, I'm not gonna lie. Oh no, yeah, I tried this a million times. Oh no, to get this off my mind. एक आंटी जा रही थी, मैंने उनको पूछा कि झरना कहाँ पे है। शी वॉज लाइक अभी क्या करोगे झरने में जाके, बारिश तो ख़त्म हो गई, पानी गिर रहा नहीं है तो झरने में जाके फ़ायदा क्या है। आई वाज लाइक राइट, आई एम डम।